गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सब? आई होप आप सब लोग स्वस्थ हो, मस्त हो, अपनी अपनी लाइफ में व्यस्त हो। और गाइस, आप सब लोग सोच रहे होंगे मेरे ब्लॉग्स नहीं आते बिकॉज मेरी तबीयत बहुत ख़राब थी पिछले 2 हफ्ते से, और अभी भी ख़राब है। और अभी मैं अपनी क्लास के लिए जा रही हूँ। मैं बस अपने बस का वेट कर रही हूँ जो कि आखिरी होगी। और बताओ गाइस, कैसी चल रही है आप सबकी लाइफ? मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। और कौन अपने एग्ज़ाम के लिए बहुत ज़्यादा तैयारियाँ कर रहा है। अपने फेवरेट गाने सुनना बहुत मज़ा आता है, कभी एक्सपीरियंस नहीं। अभी 19 मार्केट वाले आ जाओ। 19 19 गाइस, धूप तो अच्छी निकली है, गर्मी लग रही है, पर शाम होते ठंड लगती है। यहाँ के कलेक्शन दिखाती हूँ। वहीं से लेंगे। अच्छा चलो फिर, हम तो यहाँ पे कुछ भी ना लेंगे। मार्केट घूमने में मज़ा ही कुछ अलग आता है। आप भी आओ। मैं सोच रही हूँ संडे को यहाँ शॉपिंग करूँ। मुझे कुछ अच्छे अच्छे प्रोडक्ट्स दिखे तो हैं। प्लानिंग करती हूँ संडे को एक बार यहाँ शॉपिंग करने के लिए निकलूँ। गाइस, मेरी तबीयत अभी काफ़ी ठीक है। मेडिकेशन तो मैं ले ही ली थी, पर सबसे बेस्ट है होम रेमेडी गाइस। कभी भी आपको कोल्ड एंड कफ हो, अपने घर में ही खुद से आप जितना ज़्यादा हो सके होम रेमेडीज़ ट्राई करो। उससे आपको फास्ट रिलीफ मिलता है, बेटर देन ऑल मेडिसिन्स। और गाइस, मुझे सब घूरते रहते जैसे मैं कैमरा ऑन कर लूँ, पता नहीं क्यों। तो गए, बहुत सारियाँ सीढ़ियाँ चढ़नी पड़ती है, बहुत ही ज़्यादा स्टेयर्स है गाइस। अंधेरा क्यों है आज? कोई आया नहीं क्या? कौन है भाई? तू है? गाइस, मैं अकेली नहीं हूँ, मेरे कुछ है यार दोस्त यहाँ पे। मैं तब से अकेली बैठी हुई हूँ। कब से अकेले बैठे हो? मैं 12 बजे से अकेली बैठी हूँ। ये 12 बजे से अकेली बैठी है। इसको मैं कंपनी देने के लिए आ गई। आओ दीदी बैठ। गाइस, ये कैसा मौसम हो रखा है? जिस दिन मैं मोटा जैकेट पाऊँ उस दिन गर्मी लगती है, जिस दिन ना पाऊँ उस दिन ठंड लगती है। सो सैड। सो सैड।
सिर्फ हंस रही है गाइस। लड़ाई होगी लड़ाई। Reminiscing on the days, remembering to forget. क्लास ओवर हो गया, 1 बज रहे शाम के 6 और कितना अंधेरा हो रखा है गाइस। और मैं यहाँ वेट कर रही हूँ अपने बस का। और मैं गई